हेलो फ्रेंड्स एंड वेलकम टू माय चैनल एमराल्ड इंग्लिश लिटरेचर। वीडियो देखने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। आज की पोएम जो मैं आपके साथ डिस्कस करने जा रही हूँ वो है द सॉलिटरी रीपर। ये पोएम लिखी है विलियम वर्ड्सवर्थ ने, जो कि एक रोमांटिक पोइट हैं, और ये पोएम पब्लिश हुई थी 1807 में। विलियम वर्ड्सवर्थ का बर्थ हुआ था 1770 में और डेथ हुई थी 1850 में। वर्ड्सवर्थ अपनी सिस्टर डोरोथिया के साथ एक बार स्कॉटलैंड के एक विलेज स्ट्रथायर में रुके थे और वहाँ से इंस्पायर होकर उन्होंने ये पोएम लिखी थी। अब मैं इस पोएम को लाइन बाय लाइन डिस्कस करती हूँ। बिहोल्ड हर सिंगल इन द फील्ड। बिहोल्ड होता है देखो उसे बिल्कुल सिंगल, अकेले खेतों में। योन सॉलिटरी हाईलैंड लैस, के एक अकेली हाईलैंड पहाड़ की एक लड़की, लैस होती है लड़की, जो अकेली खेतों में काम कर रही है। रीपिंग एंड सिंगिंग बाय हर सेल्फ। रीपिंग होता है काटना, फसल काट रही है और खुद से ही गा रही है। स्टॉप हेयर आर जेंटली पास, या तो यहाँ पे रुक जाओ या चुपचाप से गुजर जाओ ताकि वो डिस्टर्ब ना हो, वो अपना गाना गाती रहे। अलोन शी कट्स एंड बाइंड्स द ग्रेन, वो अकेली ही सारी फसल को काटती है और अकेली ही उसे बांधती भी है, बाइंड करती है। एंड सिंग्स अ मेलंकली स्ट्रेन, और एक कोई दुख भरा, अफसोस भरा गाना गा रही है। ओ लिसन फॉर द वेल प्रोफाउंड इज फ्लोइंग ओवरफ्लोइंग विद द साउंड। ओ सुनो, वेल हो गया वैली, वैली के में जो उसकी जो सॉन्ग है, जो गाना है, वो ओवरफ्लो हो रहा है। इतना सुरीला वो गा रही है कि पूरे वैली में उसकी आवाज़ जो है वो गूंज रही है। नो नाइटिंगेल डिड एवर चेंट मोर वेलकम नोट्स टू वेरी बैंड, कहता है कि ऐसा कभी किसी नाइटिंगेल, किसी बुलबुल ने भी इतना सुरीला नहीं गाया। जो बुलबुल जो होती है नाइटिंगेल, वो बहुत सुरीला गाती है, लेकिन उसने भी कभी सुरीला गाना नहीं गाया। कहाँ पे? ऑफ ट्रैवलर्स इन सम शेडी हंट अमंग अरेबियन सैंड, के जो अरब के डेजर्ट होते हैं, वहाँ पर जो ट्रैवलर होते हैं, मुसाफिर, वो आके जब शेड में, साए में बैठ के, वेरी बैंड हो गया मतलब थके हुए, उनका जो ग्रुप जब थका हुआ होता है ट्रैवलर्स का, तो वो शेडी हॉन्ट कहीं साए में जब आके बैठते हैं अरेबियन डेजर्ट में, तो वहाँ पर जो नाइटिंगेल हैं वो गाती हैं। तो वहाँ पर भी नाइटिंगेल्स ने कभी इतना सुरीला नहीं गाया होगा जितना कि सॉलिटरी रीपर गा रही है। अ वॉइस सो थ्रिलिंग नेवर वाज हर्ड, ऐसी दिल को मोह लेने वाली आवाज़ कभी नहीं सुनी होगी। इन स्प्रिंग टाइम फ्रॉम द कुकू बर्ड्स, मौसम बहार में कुकू बर्ड जो होता है, जो मीठा गाता है, उसकी भी ऐसी आवाज़ कभी नहीं सुनी। ब्रेकिंग द साइलेंस ऑफ द सी अमंग द फारदेस्ट हेब्राइड्स, कोको बर्ड क्या करते हैं कि हेब्राइड्स एक स्कॉटलैंड में एक आइलैंड है, वहाँ पर समुंदर के पास, तो कहता है कि जो समुंदरों की जो साइलेंस होती है, खामोशी होती है, हेब्राइड्स के आइलैंड के पास बहुत दूर, वहाँ भी कुकू बर्ड का जो इतना सुरीला सॉन्ग होता है स्प्रिंग के मौसम में, वो भी इतना सुरीला नहीं किसी ने सुना होगा जितना कि सॉलिटरी रीपर की जो आवाज़ है वो इतनी दिल को मोह लेने वाली है, इतनी खूबसूरत है। विल नो वन टेल मी वट शी सिंग्स, कहता है मुझे बताएगा, मुझे कोई नहीं बताएगा कि वो क्या गा रही है। परहैप्स द प्लेनेटिव नंबर्स फ्लो, हो सकता है कि कोई बहुत सैड नंबर गा रही है, सॉरोफुल, परेशानी वाला कोई गाना है। फॉर ओल्ड अनहैप्पी फार ऑफ थिंग्स, हो सकता है कोई पुरानी दुखों से भरी या कोई दूर की कोई बात उसे याद आई है। इन बैटल्स लॉन्ग अगो, या फिर कोई कभी जंग या लड़ाई हुई हो, उसकी कोई बात याद करके वो ये ऐसा गाना गा रही है। आर इज़ इट सम मोर हम्बल ले, या फिर ये कोई बिल्कुल हलीम सा मोडेस्ट गाना है जो कि छोटे गाँव के जो प्लेन और सिंपल सादा लोग जो गाते हैं, शायद वैसा कुछ है। फेमिलियर मैटर ऑफ टुडे, या हो सकता है आजकल के किसी मैटर पर ये गाना है, आजकल जो होता है उस पर कोई बेस्ड है। सम नेचुरल सॉरो लॉस और पेन, या फिर कुदरत की तरफ से कोई गम था या दुख था या लॉस हो गया, उससे कुछ खो गया, कोई उसका अपना खो गया या कोई परेशानी हुई। दैट हैज़ बीन एंड मे बी अगेन, जो उसको पहले रहा हो और हो सकता है दोबारा भी कभी ऐसी कोई परेशानी उसकी लाइफ में हो। वट एवर द थीम द मेडन सेंग, मेडन होता है यंग लड़की, जो भी थीम हो उस यंग लड़की के गाने की, एज इफ़ हर सॉन्ग कुड हैव नेवर एंडिंग, ऐसा लगता है कि उसका गाना जो है वो कभी ख़त्म नहीं होगा। आई सा हर सिंगिंग एट हर वर्क, मैंने उसे गाते हुए देखा उसके काम की जगह पर। एंड ओवर द सिकल बेंडिंग, और सिकल होती है दांती जिससे काटी जाती है फसल या घास,
तो वो सिकल को बेंड करके जो काट रही है अपनी फसल और गा रही है। आई लिसनड, मैंने सुना, मोशनलेस एंड स्टिल, और मैं बिल्कुल चुपचाप खड़ा रहा, बिल्कुल मैंने हरकत नहीं की, बस सुनता रहा। एंड एज आई माउंटेड अप द हिल, और जब मैं हिल पर, पहाड़ पर फिर से मैंने चढ़ना शुरू किया, द म्यूज़िक इन माई हार्ट आई बोर, तो ये जो उसका गाना है ये मेरे दिल में छप गया है। लॉन्ग आफ्टर इट वॉज हर्ड नो मोर, और जब मैं आगे जाता रहा बहुत दूर तक, फिर ये गाने की आवाज़ मुझे नहीं आई और अब नहीं सुनाई दे रही, लेकिन उसका गाना जो है वो मेरे दिल में कहीं छप गया है, मेरे दिल को मोह लिया है उसके इतने खूबसूरत गाने ने। तो ये पोइम यहीं पर ख़त्म होती है। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।